अगर ये वीडियो आपके सामने आई है ना तो वीडियो को एंड तक देख के जाइए, बहुत काम की चीज मैं आपके लिए लेके आई हूँ। मेरी इस वीडियो से लोगों को काफी हेल्प मिली है। अगर आपको अपनी किचन की मेकओवर चाहिए ना, वो भी कम बजट में, अंडर बजट में, तो मेरी ये वीडियो जाके देख सकते हैं। इस वीडियो की हेल्प से आप अपनी किचन की बहुत ही मिनिमल प्राइस में कर लेंगे। बट हाँ, एक और ऑप्शन मैं आज आपके लिए लेके आई हूँ। सो फाइनली मीशो से मैं ऑर्डर की हूँ किचन के लिए कुछ कर्टन्स। ये सेट ऑफ 2 में आपको रिसीव। कर्टन में आपको कुछ इस तरह की प्रिंट वर्क रिसीव होगी, काफी अच्छी क्वालिटी, काफी अच्छी साइज में रिसीव होने वाली है। 5 फीट मेंशन किया गया है। हाँ, साइज काफी अच्छी है, आप लोग लगे हुए देख सकते हैं। अगर आपकी नॉन मॉड्यूलर किचन है, आप लोग जरूर से ट्राई कीजिएगा, काफी पसंद आएगी आपको। ये देखिए, और इतने अफोर्डेबल प्राइस में सेट ऑफ 2 में आपको रिसीव। आपको बहुत सारे प्रिंट ऑप्शंस मिल जाएंगे। स्टिचिंग की क्वालिटी काफी अच्छी है। ऊपर आपको रॉड के लिए स्पेस रिसीव हो रही है। ये देखिए, तो रॉड चाहे तो रॉड लगा सकते हैं, या फिर जो कर्टन स्प्रिंग आते हैं ना, उसे भी ट्राई। लेंथ वाइज ना मेरे किचन में तो बड़ी हो रही है, तो मुझे कट करना पड़ेगा। ये वाटर प्रूफ, डस्ट प्रूफ होने वाली है, इजिली वॉश कर सकते हैं आप लोग। बैक से ये देखिए, इस तरह की डिटेलिंग में रिसीव होगी। प्रिंट बहुत ही वाइब्रेंट लग रही है, लुक बहुत सुंदर आएगी लगने की। दोनों बिल्कुल सेम रिसीव हुई है, एक ही प्रिंट में आपको रिसीव होगी, साइज भी सेम में रिसीव होगी। तो मुझे बहुत पसंद आई है, आप लोग जरूर से ट्राई कीजिए। वीडियो यूट्यूब पे देख रहे हैं तो नीचे जो टैग वीडियो है ना, उसके डिस्क्रिप्शन में आपको इसकी लिंक मिल जाएगी। शॉर्ट्स में, कमेंट में या फिर डिस्क्रिप्शन में लिंक क्लिकेबल नहीं होते हैं।